हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल सफल इलेक्ट्रिकल में। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे सीलिंग फैन के बारे में, जिसे छत वाले पंखे भी कहा जाता है। इस पंखे में यह बीमारी है कि चलते चलते कच कच की आवाज़ आ रही है। तो आज की इस वीडियो में हम इसी को सुधारने का प्रयास करेंगे। देख सकते हैं इसका आवाज़, इसी तरह से ये आवाज़ आ रहा है चलते चलते। अब इसे हम खोलेंगे पेचकस की सहायता से और देखेंगे कि इसमें क्या फॉल्ट है। सबसे पहले हम कंडेंसर कैबिनेट को खोल देंगे, देख सकते हैं। उसके बाद हम पंखे की तीनों नट को खोल लेंगे। ये जो शाफ्ट के तार है, 3 तार, उसमें हम अच्छी तरह से सरिया लेंगे, ऊपर कर लेंगे, ताकि हम पंखे को जब हाउसिंग को निकाले बाहर तो तार में सटे नहीं। अब हम पंखे की हाउसिंग को खोलने के लिए ये जो देख रहे हैं आप, दोनों तरफ से हम पेचकस को डालेंगे, और अगर नहीं निकलेगा तो थोड़ा सा हम ठोक लेंगे पंखे को। ठोकने के बाद अपने आप जगह बन जाएगा हल्का हल्का, जिससे हमारा पेचकस आसानी से घुस जाएगा। घुसाने के बाद थोड़े से हम हल्के हाथों से इसे हम पुश करेंगे तो हमारा हाउसिंग निकल जाएगा। देख सकते हैं हमारा हाउसिंग निकल गया। अब ये चेक करेंगे हम कि कौन सा बेरिंग हमारा सही है और कौन सा बेरिंग खराब है। ये स्प्रिंग है जो नीचे वाले बेरिंग में लगता है, रोटर को हम निकाल लेंगे। ये देख सकते हैं बेरिंग है, ये नीचे वाला बेरिंग है, जो 6201 का बेरिंग जिसे बोला जाता है। इसे हम निकालने के लिए एक लकड़ी का गुटका लेंगे, ऊपर वाले बेरिंग को, जो 6202 नंबर का बेरिंग है, और तार को हम नीचे कर लेंगे और इसे हम ठोकेंगे हल्के हल्के से। तो देख सकते हैं ठोकने के बाद हमारा स्टेटर निकल गया है बाहर। अब हम तार को सरिया लेंगे उधर और निकाल लेंगे हाउसिंग को। ऊपर वाला बेरिंग हमारा जाम लग रहा है, जो 6202 का है, और नीचे वाला 6201 का है। तो ये बेरिंग हमारा सही लग रहा है, नीचे वाला जो 6201 का है। इसे हम पुलर की सहायता से निकाल लेंगे बाहर। अब हम पुलर को अंदर डालेंगे, ये पुलर का पत्ती है, पुलर को बेरिंग के अंदर डाल देंगे। इस तरह से बेरिंग के अंदर डाल देंगे पुलर को, और उसके ऊपर से पत्ती को डाल देंगे, पुलर का जो पत्ती है हमारा। पत्ती को डालने के बाद थोड़ा सा हम ठोक लेंगे प्लस की मदद से। ये जो होल है, इसके अंदर हम पेचकस डाल के और पुलर को अच्छी तरह से घुमा घुमा कर हम बेरिंग को बाहर निकाल लेंगे। देख सकते हैं बेरिंग हमारा निकल गया है। ये बेरिंग थोड़ा जाम लग रहा है, लेकिन बेरिंग ठीक है। अब हम ऊपर वाले बेरिंग को निकालेंगे, जो हमारा 6202 का बेरिंग है। ठीक उसी प्रकार निकालेंगे जिस प्रकार आप नीचे वाले बेरिंग को निकाले थे। पुलर को बेरिंग के अंदर डाल देंगे और प्लस की मदद से हम हल्के हल्के ठोक देंगे, और इसके होल के अंदर हम पेचकस को डाल देंगे और पुलर को अच्छी तरह से घुमा घुमा कर बेरिंग को हम बाहर निकाल लेंगे। देख सकते हैं हमारा 6202 बेरिंग भी निकल चुका है, जो ऊपर वाला बेरिंग है। दोनों बेरिंग हमारा निकल गया है। तो नीचे वाला बेरिंग, जो ऊपर का कवर है बेरिंग में, उसे हम एक तार की सहायता से निकाल देंगे। देख सकते हैं ऊपर वाला बेरिंग का कवर हमारा निकल गया है। ये वाला बेरिंग हमारा सही है, इसे हम डीजल की सहायता से अच्छी तरह से हम साफ करेंगे, ताकि जितना इसका कचरा अंदर का है वो बाहर निकल जाए। तो देख सकते हैं ये है हमारा डीजल। बेरिंग को हम हाथ में लेंगे और इसे साफ करेंगे ब्रश की सहायता से। अच्छी तरह से हम रगड़ेंगे ताकि इसका जितना कचरा है अंदर का बाहर निकल जाए, और इसे हम घुमा घुमा कर अच्छी तरह से फ्री कर लेंगे। देख सकते हैं बेरिंग हमारा फ्री हो गया है।
अब हम दोनों हाउसिंग को लेंगे। ये देख सकते हैं, ये हमारा 6201 का जो नीचे में लगता है जो बेरिंग, और जो ऊपर वाला बेरिंग है 6202 का, उसे हम नया बेरिंग डालेंगे उसमें। ये जो 6201 का बेरिंग, इसमें हम ग्रीस डाल देंगे। जो वाला बेरिंग को हम साफ किए थे डीजल से, अच्छी तरह से हम ग्रीसिंग करेंगे। ग्रीस को भरेंगे बेरिंग के अंदर। देख सकते हैं ग्रीस हमारा भरा गया है बेरिंग के अंदर अच्छी तरह से। अब हम बेरिंग को हाउसिंग के अंदर अच्छी तरह से डाल देंगे, वाल की सहायता से हल्के हल्के ठोकेंगे। देख सकते हैं बेरिंग हमारा हाउसिंग के अंदर अच्छी तरह से चल गया है। अब हम ऊपर वाले हिस्से में, बेरिंग के ऊपर वाले हिस्से में ग्रीस को भरेंगे, ताकि दोनों तरफ से अच्छी तरह से ग्रीस भरा जाए। तो देख सकते हैं दोनों तरफ हमारा ग्रीस भरा गया है बेरिंग में। ये हमारा नया बेरिंग है 6202 का, जो SCH कंपनी का है। इसे भी ठीक उसी प्रकार हाउसिंग का अंदर डाल देंगे जिस प्रकार हम 6201 वाले बेरिंग को डाले थे। पहले हम अच्छी तरह से बैठा लेंगे और वाल की सहायता से ठीक उसी प्रकार ठोकेंगे जिस प्रकार हम नीचे वाला बेरिंग को ठोके थे। तो देख सकते हैं अब हमारा हाउसिंग पूरा फ्री घूम रहा है। अब हम स्टेटर को लेंगे और बेरिंग के अंदर स्टेटर को डाल देंगे। डालने के बाद घुमा कर देख लेंगे। देख सकते हैं स्टेटर हमारा अंदर चला गया है बेरिंग का। और रोटर को हम बैठा कर देखेंगे इसमें। अब हम इसके ऊपर जो नीचे वाला शाफ्ट है उसमें हम स्प्रिंग को डालेंगे और नीचे वाला हाउसिंग को हम बैठा देंगे इसके ऊपर। देख सकते हैं शाफ्ट हमारा थोड़ा जाम है, लगभग फ्री घूम रहा है, लेकिन अभी थोड़ा जाम है। इसे हम जब तीनों नट को टाइट कर देंगे उसके बाद ये अपना आप फ्री हो जाएगा। अब हम इसका जो नट है वो तीनों होल में हम नट को डाल देंगे। नट के अंदर पहले वाशर लगाएंगे, उसके बाद डाल देंगे सभी होल के अंदर। और डालने के बाद पेचकस की मदद से एक एक नट को अच्छी तरह से टाइट करते हुए जाएंगे हम। तीनों नट को हम अच्छी तरह से टाइट कर देंगे। तीनों नट अच्छी तरह से टाइट होने के बाद आप देख सकते हैं पंखा हमारा फ्री घूम रहा है। तो वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, और हमारे चैनल में नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। तब तक के लिए मिलते हैं अगले वीडियो में। जय हिंद।